राधे राधे दोस्तों, आज हिंदी टाइपिंग की डे 15 क्लास है। आज हम लोग ऑल रो के साथ शिफ्ट की का उपयोग करेंगे और वर्ड टाइप करेंगे। एक रो जो है नंबर हो, उसकी शिफ्ट की हम लोग अभी तक सीखे नहीं है, तो हम लोग सीखेंगे कल। अब मैं कुछ सब टाइप करूंगा, उसे आपको देखना है और आपको स्टार्टिंग से देखते हुए जानी है। जहां इंपॉर्टेंट लगेगा वहां पे मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। टाइप करते समय आप एक बात का ध्यान रखना, जो कैप्स लॉक की जो की है उसे आपको ऑफ रखनी है, ना कि ऑन, नहीं तो सभी उल्टा हो जाएगा। सबसे पहला वर्ड है कीर्ति। तो कीर्ति के लिए सबसे पहले हम लोग प्रेस करेंगे डी, ये बन जाएगा का। उसके बाद हम लोग प्रेस करेंगे एच, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, एच प्रेस करने का की बन जाएगा। उसके बाद हम लोग टाइप करेंगे एफ, उसके बाद हम लोग टाइप करेंगे आर, तो ये बन जाएगा कीर्ति। और साथ में हम लोग को आधा रा भी चाहिए, तो हम लोग शिफ्ट के साथ प्रेस करेंगे जेड, तो ये बन जाएगा कीर्ति। उसके बाद मैं टाइप करूंगा घर, गंगा, बब्बू, झाग, नक्षेद, आधा गा, वाला, ग्वाला, छाछ। खंड में आपको प्रॉब्लम होगी खा टाइप करने के लिए, तो हमेशा आप ट्राई करना कि खा आप आराम से टाइप करो। खंड, इंटर, डाकू, डाकिया, डाक, टब, पर्व, सूर्य, दंड, मूर्ति, मूर्ति, धूर्त, आधा था और ये है रा, हो जाएगा तीर्थ, टाट, छाना, ठी। ठिठोली में आपको 2 बार प्रेस करनी पड़ेगी शिफ्ट की, ठिठोली। टम, टमटम में भी आपको 2 शिफ्ट की प्रेस करनी पड़ेगी। सर्प, झूठ, धुलाई, दर्प। जो मैंने अभी यहाँ पे वर्ड टाइप किया है उसे आपको टाइप करनी है, और हर वर्ड से आपको 3 से 4 लाइन आपको ट्राई करनी है, जिससे आपकी स्पीड धीरे धीरे आपकी बढ़ेगी। तो डे 15 आज आपका कंप्लीट हो गया है, और कल हम लोग डे 16 में सीखेंगे नंबरों की जो शिफ्ट की है उसे, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है, तो आप जरूर देखना। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।